Because I'm guessing that.
Quality in there automatically. देखो अभी वंदना करेंगे हाँ बुद्ध वंदना धम्म वंदना संगम वंदना बड़ी बात है जी के एक साथ ठीक है ना करेंगे नमो दस से और पंचशील और बुद्ध वंदना धम्म वंदना संघ वंदना था ओके बच्चों से पहले तीन बार नमस्कार Sangam saranam gacchami
Dutiyampi rutam saranam gacchami. Dutiyampi dhammam saranam gacchami. Dutiyampi sangham saranam gacchami. Tatiyampi bhutam saranam gacchami. Tatiyampi buddham saranam gacchami. Tatiyampi sangham saranam gacchami. Vayanatipada veramani sikkhapadam samadhiyami. Adinnarana veramani sikkhapadam samadhiyami. Kami sumikata veramani sikkhapadam samadhiyami. Nishtavada veramani sikkhapadam samadhiyami. Sura vedaya vajjapamantata veramani sikkhapadam samadhiyami. Iti nishtavada parama samma sambuddho vidyacara sampanno sudaro lokavido anuttaro purisa dhamma salaki sata deva manusalam buddho varavati buddhanti charanam gacchami eca buddha adhita ca eca buddha anagata vajjapanna ca e buddha aham vandami sabbata ratyamen saranam ajam buddho men saranam varam etena satya vachena otu men jayamangaram uttamangena vandeham padavansuva uttamam buddheyo karito doso buddho kamatutam ama yavan kinchi yadanam roge vijati vita buddho nadanam buddha sama noti dasama sote pavantote Savakato Bhagavata Dhammo Santitiko Akariko Ehipasimo Kopaneko Bhajatam Venitampo Vinyuhiti Dhammam Kivit Paryantam Saranam gacchami eca dhamma adhita ca eca dhamma anagata vajjapanna ca e dhamma aham vandami sabbata natyamen saranam anyam dhammo men saranam varam etena satya vachena otu men jayamangaram uttamangena vandeham dhammam chati uttamam dhammeyo karito doso
Shammo kamat dhamma ma. Yam kinchi yadana loke vijati vivita padha. Nadana namma samam nati tachama chote bhavan dote. Subhati kanna bhagavata chavaka sango ujjubhati kanna bhagavata chavaka sango yayabhati panno bhagavata chavaka sango chamichi bhati panno bhagavata Chavaka Sango Yadidam Chattari Purisayukkari Atta Purisabhukkara Esa Bhagavato Chavaka Sango Pandureyo Pandureyo Nakineyo Anjali karaniyo anuttaram punyam ketam lokasate sangam deva ayantam saranam gacchami ekya sangha adhita cha ekya sangha ananata Pachapanna chaye sangha aham vandani sabbata Nathiyamel saranam ajam sanghomel saranam varam Ekena sarajjava jena Otudin jayamam varam Uttamam denavam Deham sangham Jaduidam tamam Sandeyo karito dosho Sango kamadu tamam Yam genchi nadanam Noke uijati uida padha Nadhanam sangha samam Nati tasama Sode bhavantode Uttaki Jai Modi Sadhuva Baba Sab Ambedkar Ki Jai Modi Sadhuva Baba Sab Ambedkar Ki Jai Modi Sadhuva Baba Sab Ambedkar Ki Jai Jai Hind Jai Hind Jai Hind Jai Hind Jai Hind Yonima, Jenjen, koi gachuna ni, yon ni ordo, kona ni, dera kusramu kani, iyo, ya kuri, andana wal Thank you.
हाथों में मेरे सुरभित चंदन है, हाथों में मेरे सुरभित चंदन है, पधारे गए अतिथियों को मेरा कोटि कोटि वंदन है, पधारे गए अतिथियों को मेरा कोटि कोटि वंदन है, सभी को मेरा जय भीम। आज वंदे आर्या नागार्जुन सुराई ससाई जी के स्वागत समारोह में सभी का हार्दिक स्वागत है। छठवी कक्षा की छात्र आज का कार्यक्रम हिंदी भाषा में संचालित करूंगी। सबसे पहले अनुप सान जापानी भाषा में संचालित करेंगे, फिर मैं रुइका हिंदी भाषा में बोलूंगी और उसके बाद संबंधित व्यक्ति को अपनी क्रिया करने की विनती है। これから歓迎会のプログラムを始めていきたいと思います。このイベントはガンデジー4年間後で日本に来てくれたことを嬉しく思って、私たち BIE メンバーからガンデジーにウェルカムという気持ちでこの歓迎会をしています。अब हम आज के कार्यक्रम की शुरुआत करना चाहेंगे। ये आयोजन भतीजी के 4 साल के बाद जापान आने की खुशी में BAIAE के मेंबर्स द्वारा भंतेजी का हार्दिक स्वागत करने के भाव से इस कार्यक्रम को आयोजित किया गया है। このプログラムを始める前に一つお願いがあります。皆さん携帯電話をサイレントモードにしてください。इस कार्यक्रम की शुरुआत करने से पहले सभी से एक विनती है कि कृपया सभी अपने मोबाइल फोन को साइलेंट मोड पर रखें।今日の流れはまず、ゲストさんでウェルカムをします。その後、BAIAE メンバーからプレゼンテーションをします。次にキッズパフォーマンスをします。その後、キッズミュージカルプレイビデオを流します。आज के कार्यक्रम की सूची इस प्रकार है। सबसे पहले अतिथिगण का स्वागत होगा। फिर BAIAE सदस्यों द्वारा प्रेजेंटेशन होगा। उसके बाद बच्चों का परफॉर्मेंस होगा, उसके बाद बच्चों का म्यूजिकल प्ले वीडियो दिखाया जाएगा।次にビッグブッダープロジェクトのプレゼンテーションをします。その後、バンテ修礼ササイさんからのスピーチをします。次にゲストさんからのスピーチをします。次に感謝の声をします。その後、皆さんと一緒に9時から別の室に移動して皆さんと食事をします。次にみんなでお掃除時間になります。これが今日の流れです。
फिर बिग बुद्धा प्रोजेक्ट का प्रेजेंटेशन होगा। उसके बाद आदरणीय बंदे सुराय ससाई जी का भाषण होगा। फिर अतिथिगण के भाषण रहेंगे। फिर आभार प्रदर्शन किया जाएगा। उसके बाद हम सब 9 बजे दूसरे हॉल में जाकर साथ में भोजन करेंगे। अंत में हम सभी मिलकर हॉल की सफाई करेंगे। यह आज के कार्यक्रम की रूपरेखा है। सर्वप्रथम मैं आदरणीय भंते सुराय ससाई जी को मंच पर आमंत्रित कर बुद्ध वंदना करने की विनती करती हूँ। हम अतिथिगण का स्वागत करेंगे। सबसे पहले मैं मृणाली वानखेड़े जी से निवेदन करूंगी कि वे भंते सुराय ससाई जी का स्वागत करें। अभी मैं प्रियंका बंजारी जी से निवेदन करूंगी कि वे नागाभूति भंते जी का स्वागत करें। प्रियंका वंजारी सा अरिगतो गुज़ारनाश्ता। प्रियंका वंजारी जी आपका धन्यवाद। जिगी ने दशमी मांगल के संग इच्छुक कोई के संग वर्क मशमस। लक्ष्मी मानवतकर साहब अभी मैं रश्मि मानवतकर जी से निवेदन करूंगी कि वे इचिरो कोइके जी का स्वागत करें। लक्ष्मी मानवतकर साहब अरिगतो गुज़ारनाश्ता। लक्ष्मी मानवतकर जी आपका धन्यवाद। अभी मैं वीना बर्मासे जी से निवेदन करूंगी कि वे ईदा सान का स्वागत करें। वीना बर्मासा अरिगतो गुज़ारनाश्ता। वीना बर्मासे जी आपका धन्यवाद। जिगी ने BAIEE मेंबर करा मम्मा ने यात्रा शक्का हिताचनो मज़े सुगी आनो उनो सान नो स्वागत पा बर्मासे सान मिलाई चलो अनिकेश वर्मा से सा अरिगतो गुज़ारनाश्ता। अनिकेश वर्मा से जी आपका धन्यवाद। सिग्नि BAIEE मेंबर करा इमामद यात्रा शक्कर निताश नो इरोरो न प्रोजेक्ट नो प्रेजेंटेशन शिमा सोंदे प्रीतम डोले सा सशिकम मामद कर सा सुमत वाकर सा अनेकाय शिमा। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए अब BAIEE सदस्यों द्वारा किए गए विभिन्न सामाजिक कार्यों के बारे में प्रेजेंटेशन होगा। प्रीतम डोले जी, शशिकांत मानवतकर जी और सुमंत वाघमारे जी से प्रेजेंटेशन को प्रस्तुत करने का निवेदन करती हूँ।
Hello, Jai Bhim Bhante ji, and Jai Bhim to all. So I am going to explain about the scholarship project which we are running from last 12 years. So someone else. So from last 12 years, we are providing the scholarship to the poor and needy peoples, needy students who are in India and they are lacking of money. So we are providing them, and we are started this project to provide them help in the form of money to for their better education in India. So currently in 23-24, in the year 23-24, we are having total 27 students. So last year we had 34 students. In that, some students got passed from 12th standard. So last year in 10th standard, we had 4 students, of which the top scorer student had got the 81%, and 12th standard student who is the top is got the 74%. So in this year, in 10th class, 2 students passed. In that, the highest percentage score student had got the 69%, and in 12th standard, there are 4 students. The highest percentage score by a student is 73%. So BIE every year celebrates the Savitribai Phule Jayanti in India, and on the January 1st week. So those members from BIE, those present in India, together with our scholarship students, we are celebrating this event every year in India. So that's all for this scholarship project up to 1st to 12th standard. So Shashikant Manvadkar will explain about the engineering scholarship project. Thank you, Jai Bhim. Mera naam Shashikant Manvadkar hai. To main Sachin Kauragar ji abhi yahan pe present nahi hai, to main explain karunga ki abhi tak we are giving the scholarship for the from 1st grade to the 12th grade, but we have requested and we have saw that there are many needy people for the higher education. So we started the higher education star scholarship in the 2018 127th birthday of the Babasaheb ji. So we have selected the winning candidate, and we have got the successful in this scholarship program. So in this why we are going for the higher education scholarship. So there is a, in India, there are very needy people who can get the primary, secondary and middle school education and up to high school education. But after that, when they go for the higher studies, there are the lack of money. They could not able to going to the like engineering college, medical college, or very high universities program. Like there are many programs. So we have decided that can be helped from the Japan as a BI to engineering students or medical student or whoever we would like to have the higher educations in their field. So we have decided and we have selected the candidates, and we have started this scholarship. So this is our the score for the higher education scholarship student. Like there are some students we already have the received the scholarship from the first year to the last year, and they have already graduated and they now working and they already got the jobs also. So there are already 3 candidates already passed the exams, and remaining one candidate from the Tejaswini Meshram, she is the biggest working
Right now is in the MBBS last year, so she will be graduate this year, completion. And Anshuman Nagdeve, Nagdeve Raj Kovragade, and Arthur Mishra. So they are the continue, we are providing the, that is the scholarship. So these are the amount is written in the INR. In the last, so monthly we are almost and giving in them the 3,000 scholarship per month for the engineering. And till now we have almost spent around the 5 lakhs INR in this. So how we are is giving them money. So this is in the BI, very organizations, every member is contributing, either they are contributing by monthly or the yearly or any support they are contributing at any time of the years. And by the for the contribution, we are providing the scholarship to the all students. Next. So what is the criteria for the scholarship students? So who would like to get for the higher education? So this is our target for this year. So we will get the 5 students for this year for the new batches. So already this process is already started, and we have received the application for the another 2 students. So we are going to be clear that student for the start this student the scholarship. So for this we will collect the funds from the individual families, and for the student we have the flexible, which can be enrolled in our scholarship any time of year as per the need. Okay, so this is the eligibility and the termination criteria. So we have the eligibility for this students. So this is the basic criteria is the who would like to have the higher education. They can contact us, and we will check their financial background and provide this scholarship. So this is the payback policy for us. This is just the nominal policy we have kept in our organization. So after graduating, because in India, Bhante, you saw that Bhante ji, आपने देखा होगा कि India में जब engineering करके job लग जाता है, तो उन्होंने भी हमें इस payback इस society को करना चाहिए. तो हमने ऐसा clause रखा है कि वो student after में job वो किसी भी form में payback कर सकते हैं. Either they can payback to the BI or give some social work. So ये अपना proper form है, eligibility criteria form. Thank you, Jai Bhim. ちょっと日本語で訳したいと思ってますが、まあ、僕はプレゼンテーションとかは何もないんですけれども、僕スマントと申します。どうぞよろしくお願いします。まあプリタムさん、プラビンさんと一緒にやってる活動ですけれども、小学1年生から、高校3年生、まあ、インドとしては1から12人まで、いろんな生徒たちが、まあ、ちょっとお金がない、まあ、勉強したいけれどもちょっとお金がなくて、勉強できない人たちを集めて、我々から、毎月少しずつ寄付を集めて、その生徒たちに勉強させるように、しています。で、シャシカンさんとサチンさんは、エンジニアリングプロジェクトとして、活動しています。1から10まで、合格して、その人たちが、次、何やるかと、質問があったんですけども、シャシカンさん一緒に入って、その順に合格した、生徒たち、エンジニアリングに入ったら、そこのサポートも、やってます。僕まあ、この部屋にいるエンジニアは、まあ、ほとんど、バンテージと小池さん の, サポートで日本に来て、私の大先輩バルマスさんはこちらにいるんですけれども、
大体2000、まあ、まあ僕来たのは2001年ですけれども、まあ、ほとんど20年になってるんですけれども、この BAIAE は、あの、集まったのは2003年4月14日。もうほとんど20年経ってます。で、みんな一緒に、その時我々が独身になってて、今家族にこの部屋が、あの、全部、あの、フルになってます。で、まあ何人かは今日来てないんですけれども、大きい部屋だと、あの、大きいイベントとかだと100人以上になります。はい。まあ、そういうことで、今日の説明を終わりたいと思っています。どうもありがとうございます。リテムドレさん、寿司クルマのトケさん、スモンドワオバルさん、ありがとうございました。प्रीतम डोले जी, शशिकांत मानवतकर जी और सुमंत वाघमारे जी से प्रेजेंटेशन को प्रस्तुत करने का निवेदन करती हूँ। प्रीतम डोले जी, शशिकांत मानवतकर जी और सुमंत वाघमारे जी, आप सभी का धन्यवाद।次にキッズパフォーマンスを始めます。अभी बच्चों का परफॉर्मेंस शुरू करेंगे। はじめにルシャンザルさんが歌を歌いますので。रुशनजारे सर, उन्हें गाइस सबसे पहले रुशनजारे सॉन्ग प्रस्तुत करेंगे। がっかりして目覚めさせて通したんだ太陽みたいに笑う君はどこだい僕やりたいことやっと無事青春なら辛い時はいつだってすぐにから君は Thank you.
カルさん、ありがとうございました。ये गाना सच में ऊर्जावान शब्दों से भरपूर था। रुशान सारे का धन्यवाद। これでキッズパフォーマンスは終わります。इससे बच्चों का प्रदर्शन समाप्त होता है।次にキッズミュージカルプレイを始めます。अब हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं किड्स म्यूजिकल प्ले। このミュージカルプレイは、ババサイブ・アンベートグラーガスはインドでいろいろな差別をなくすためにやったことの説明を表したプレイです。ये म्यूजिकल प्ले जिसमें बाबा साहेब अंबेडकर के जीवन की कहानी दिखाई गई है। इसमें हमने उनके द्वारा भारत में विभिन्न भेदभाव को समाप्त करने के लिए किए गए कार्यों को म्यूजिकल प्ले द्वारा दिखाने की कोशिश की है। このプレイは事前にビデオ録画をして、これからそのビデオを流します。ये प्ले पहले से ही वीडियो रिकॉर्ड किया गया है, पर अब हम इस वीडियो को प्ले करेंगे। このビデオに登場する人たちは BAIE Japan Kids メンバーでいるイシャナトゥペさん、ルヒカザレさん、アルナバルマセ、サミトゥペさん、ルシャンザレさんとアルションザレさんです。इस वीडियो में दिखाए जाने वाले प्रतिभागी BAIAE जापान के किड्स मेंबर्स हैं। उनके नाम इस प्रकार हैं: इशाना तुपे, रुइका झारे, अर्णव वर्मा से, सानवी तुपे, रुशान झारे और अश्वन झारे। これからビデオをプレイしますので、お願いします。अब ये वीडियो प्ले किया जाएगा। कृपया सहयोग करें। संविधान का है तू निशुद्धता तूने ही सिखाया है समानता का सार अपनी कलम से की है देश रचना एक देश जब तेरा भी उतरना साथ में संकट में आया तू बन के सहारा तेरी मशाल ने दिखाया किनारा संकट में आया तू बन के सहारा तेरी मशाल ने दिखाया किनारा तेरी व्यवस्थाओं से खिला चमन कोटि कोटि भी बुलाया तुझको रमन सामने इतिहास कर नया शेर सा निकल सारे रुख बदल दिखला जोश में आ साथ है
खुशी का नारा है जय भीम दुनिया में न्यारा है जय भीम सबका सहारा है जय भीम जहां से भी प्यारा है जय भीम धरती का नारा है जय भीम दुनिया में न्यारा है जय भीम सबका सहारा है जय भीम जहां से भी प्यारा है जय भीम आप हम सब इस अलग अलग उंगलियों की तरह है, लेकिन ऐसी उंगलियों को मिला जाए तो बनता है हम। आज के बाद हमें हम बनकर जीना है। धरती का नारा है जय भीम दुनिया में न्यारा है जय भीम सबका सहारा है जय भीम जहां से भी प्यारा है जय भीम例に登場した人たちありがとうございました。सभी प्रतिभागियों को हार्दिक बधाई और आभार। आपकी मेहनत, प्रयास और प्रदर्शन सराहनीय है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जिग्ने बीएआई प्रोजेक्ट द्वारा और भी प्रोजेक्ट बिग बुद्धा प्रोजेक्ट का प्रेजेंटेशन शुरू このプロジェクトは、バンティジーの夢でもあり、絶対に成功してほしいプロジェクトです。कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए और अब हम बात करेंगे BAIAE के वो प्रोजेक्ट की जो भतीजी का ड्रीम प्रोजेक्ट है, जिसे BAIAE ऑर्गेनाइजेशन ने नाम दिया है द बिग बुद्धा प्रोजेक्ट, जिससे वे निश्चित रूप से सफल देखना चाहते हैं। それでこのプロジェクトのプレゼンテーションはプラジュアリン・モデガルさんがしますのでお願いします。プラジュアリン・モデガル氏へプレゼンテーションを提出するか、ニベーダンカッティフ。マイクリーダー。マイクリーダー。Voice low, voice low. सभी को जय भीम तथागत गौतम बुद्ध परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर इनको नमन। और आज जो हमारे बीच में उपस्थित है मुख्य अतिथि जो जापान में जन्मे है लेकिन उनकी कार्यभूमि जो है वो इंडिया रही है, भारत रहा है और चार साल के बाद में यहाँ पे जापान में हमारे बीच में उपस्थित है, मैं उनका स्वागत करता हूँ। साथ में यहाँ पे उपस्थित सभी जो बाबा साहब को जानते हैं, सभी जापानीज अंबेडकर अनुयायी को तथा मेरे साथी जो अंबेडकर अनुयायी है सभी को मेरा जय भीम। आज का जो प्रेजेंटेशन जो है वो मुख्य भंती जी का जो सपना है कि भारत में एक जापान का और भारत का एक ब्रिज के मार्ग पर एक अच्छा काम होना चाहिए, जिसका हम लोग
प्रयत्न कर रहे हैं कि बाबा साहब आर्य नागार्जुन हमारी जो संस्था है डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर इंटरनेशनल एसोसिएशन फॉर एजुकेशन यानी बाईआई जापान, इस संगठन के माध्यम से हम लोगों ने इंडिया में एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया है जिसका नाम है आर्य नागार्जुन एजुकेशनल सोसाइटी। इस सोसाइटी के माध्यम से जिसका रजिस्ट्रेशन हुआ है, इस सोसाइटी के माध्यम से हम लोग डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर इंटरनेशनल एजुकेशन सेंटर जो है वो इंडिया में रामटेक में बनाने जा रहे हैं, जिसका फेज जो है और वो फेज वन जो है स्टेटस जो अपडेट और फाइनेंशियल अपडेट जो है वो आर्य नागार्जुन एजुकेशनल सोसाइटी के माध्यम से मैं आप सभी के बीच में रखना चाहता हूं। नेक्स्ट जो है हमारा जो एजेंडा है वो मैं आप लोगों को बताना चाहता। नेक्स्ट समय हमारा एजेंडा जो है कि अभी जो प्रोजेक्ट रामटेक में जहां पे भंती जी का भी एक विहार है नागार्जुना, वहां पे हम लोग करने जा रहे हैं और उसका जो स्टेज वन है उसमें वन के इसमें भी एक वन पार्ट जो है वो कंप्लीट हुआ है। तो हमारा जो एजेंडा है सबसे पहले है कोर ऑब्जेक्टिव जो हम स्लाइड के थ्रू आप लोगों को जो है एक्सप्लेन करने वाले हैं, आपको बताने वाले हैं। सेकंड है ड्रीम प्रोजेक्ट ऑफ बंद आर्य नागार्जुन सुरेश साई। तीसरा है लोकेशन जो ड्रीम प्रोजेक्ट है उसका लोकेशन। फोर्थ है मैनेजिंग कमिटी ऑफ द सोसाइटी, सोसाइटी में जो कमिटी मेंबर्स है उसके बारे में डिटेल्स दिए हुए हैं। ओवरऑल जो प्रोग्रेस है तो प्रोग्रेस जो है जो प्लान अंडर द कंसिडरेशन जो चल रहा है उसके बारे में इंफॉर्मेशन दी जाएगी। साथ साथ में जो सिक्स नंबर पे जो है हमारे जो मेंबर्स जो है जो दिन रात मेहनत करके इस प्रोजेक्ट को एक अच्छे पायदान पर एक अच्छी जगह पे और वर्ल्ड में उसका नाम हो, बंते जी का उसका में बंते जी का नाम हो उस वे से कॉन्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं उसके बारे में। सेवन नंबर है ब्रीफिंग बाय आर्किटेक्ट इदासा, और हम एक खुशी की बात भी है कि आज हमारे बीच में जो आर्किटेक्ट है वो इदासान भी मौजूद है जो हमको सपोर्ट करते आ रहे हैं। एट नंबर पे है फाइनेंशियल स्टेटस, नाइन नंबर पे है प्रोजेक्ट माइलस्टोन्स, दस में है जो ओवरऑल प्रोजेक्ट प्लान जो है जो आर्किटेक्चरल व्यू रहता है उसके बारे में आप लोगों को बताया जाएगा। दस पे ग्यारह पे है फेस वन माइलस्टोन जो कंप्लीट हो गया है 2021-22 के दरमियान में। ट्वेल्थ नंबर पे है एनुअल सेलिब्रेशन एट प्रोजेक्ट साइट, हम लोग हमेशा वहां पे प्रोजेक्ट जो है वो उस प्रोजेक्ट की जगह पे अवेयरनेस बढ़ाने के लिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को बताने के लिए वो अवेयरनेस जो माध्यम जो है वो जयंती हो गया और ऐसे कुछ ना कुछ एक्टिविटीज जो है वहां पे हम लोग करते रहते हैं। थर्ड नंबर पे है फेस वन माइलस्टोन, माइलस्टोन टू। फोर्थ नंबर पे है जो बीए पार्ट टीम के आप एक पार्ट बनी है, साथ साथ में बीए पार्ट ऑफ द थीम, हमारा जो थीम है उसमें सहयोग दीजिए, उसमें पार्ट पार्टीशन दीजिए और ज्यादा से ज्यादा सहयोग कीजिएगा। तो मेन जो ऑब्जेक्टिव्स है वो ये है कि नागपुर में इंडिया में एक बुद्धिस्ट प्लेटफॉर्म तैयार हो जो एजुकेशनली और कल्चरली होना चाहिए। सेकंड इसमें है एजुकेशन सेंटर जो इंटरनेशनल का एजुकेशन सेंटर जो है वो इंडिया में बंती जी ने जो बंती जी का जहाँ पे प्रोजेक्ट है जो हम लोग जहाँ पे प्रोजेक्ट कर रहे हैं वहां पे इंटरनेशनली जो है वो
प्रोजेक्ट एजुकेशन सेंटर वहां पे स्टेब्लिश करें, और थर्ड इसमें जो है जो बुद्धिस्ट हिस्टोरिकल प्लेसेस है उसके बारे में अवेयरनेस करना। नेक्स्ट ड्रीम प्रोजेक्ट ऑफ बंदे आर्या नागार्जुन सुरेश ससाई। तो इस ड्रीम प्रोजेक्ट जो बंदे आर्या नागार्जुन सुरेश ससाई जी का जो ड्रीम प्रोजेक्ट जो है वो डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर इंटरनेशनल एजुकेशन सेंटर के माध्यम से हम लोग जापान में और विदेशों में ज्यादा से ज्यादा जो आर्थिक स्थिति में जिन जो मजबूत नहीं है जो कमजोर है ऐसे स्टूडेंट्स को सपोर्ट करना, उनको पढ़ाना और इंटरनेशनल लेवल पे गाइड करना, ये हमारा एक सपना है और वही बंदे जी का भी हम सपना है। ड्रीम प्रोजेक्ट जो है उसका लोकेशन तो जैसे कि आप देखिए रहे इंडिया जो है तो इंडिया एक तरह से बुद्ध के नाम से ही जाना जाता है, जो अभी तक उनके जैसा फिलोसोफर अभी तक हुआ नहीं है जिनको बुद्धत्व प्राप्त हुआ है। बुद्धत्व प्राप्त किया ऐसी जगह पे, और दूसरा जो है महाराष्ट्र जहाँ पे अजंता एलोरा जैसी केव्स है, और उसी महाराष्ट्र में विदर्भ है, विदर्भ जो नागार्जुन के लिए जाना जाता है, जिनका कार्य जो है वो विदर्भ में रहा है। और नेक्स्ट जो है वो है नागपुर, जहाँ पे बाबा साहब ने कम से कम 400,000 लोगों को जो है वहां पे दीक्षा दी थी, जो नागपुर उस धम्म क्रांति का प्रतीक है। उसके बाद में रामटेक जो नागार्जुन का कार्यशैली रहा है, जहाँ पे उनका ये है, और साथ में वलसाड में वो उस प्रोजेक्ट का एक पार्ट जो है ऐतिहासिक तौर पर जो 2000 साल के पहले जो मिला है बंदे जी के माध्यम से जो वहां पे कार्य चल रहा है वो जगह पे हमारा प्रोजेक्ट जो है वहां पे स्टैब्लिश कर रहे हैं। मैनेजिंग कमेटी, हमारी जो मैनेजिंग कमेटी है आर्या नागार्जुन सुरेश ससाई एजुकेशनल आर्या नागार्जुन एजुकेशनल सोसाइटी, तो आर्या नागार्जुन एजुकेशनल सोसाइटी का में जितनी कमेटी है उसके मेन कार्यकर्ता और मेन कर्ता धर्ता वो है बंदे जी जो प्रेसिडेंट के तौर पे है। सेकंड आते हैं अनिकेश बारमा से जो वाइस प्रेसिडेंट है, संदेश वंजारी सेक्रेटरी, ललित गजवे ज्वाइंट सेक्रेटरी, सुमंत वागमारे ट्रेजरर, देवेंद्र वेश्राम मेंबर्स, प्रज्वलित मोटकरे, शशिकांत मानवटकर, राहुल साबड़े, प्रवीण वेश्राम, वीना वर्मा से, ये सभी मेंबर्स में। और इसी में एक एडवाइजरी कमेटी बनाई गई है जो हम लोगों को हमेशा गाइड करते रहती है, प्रोजेक्ट के बारे में बताते रहती है और एडवाइस देते रहते हैं। तो उनमें मेन इचिरो कोई के सान है, कोबायाशी सान है, रुकाई साइकी सान है और इदा जुइचे सान है। इदा जुइचे सान के बारे में मैं बताना चाहूंगा, उसके लिए एक स्पेशल आपके लिए रखा हुआ है। और अभी हमारे जो सोसाइटी है उसमें काफी डेवलप होते जा रहा है, न्यू मेंबर्स जो है ज्वाइन करते जा रहे हैं। अभी जो न्यू मेंबर ज्वाइन किए हैं उसमें विश्वजीत मेश्राम, सचिन वानखेड़े, सचिन खोबरागड़े, श्वेता वाकमारे, अर्चना मोडघरे। ओवरऑल जो प्रोग्रेस जो रहेगा प्रोजेक्ट का वो इस तरीके से है कि 2020 में सबसे पहले हम लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया, और 2020 का जो है वो दौर आप सभी लोग जानते होंगे क्योंकि 2020 में कोरोना की वजह से सब कुछ बंद हो गया था, लेकिन ऐसे इसमें भी हम लोगों का रजिस्ट्रेशन करके हम लोग वो वर्क करते रहे। 2021 में एक जो फर्स्ट फेज वन का माइलस्टोन जो है वो
उसमें हम लोगों ने गार्ड ऑफिस जो है उससे शुरुआत की और वो कंप्लीट किया 2021 में। 2022 में फेज वन का जो माइलस्टोन है वन और टू, उसमें गार्ड ऑफिस कंस्ट्रक्शन साथ में वो कंप्लीट हो गया है और सेकेंड जो है जो माइलस्टोन सेकेंड का आता है उसके लिए प्लानिंग करना चालू कर दिए थे। और फेज वन जो 2023 में है माइलस्टोन टू, उसमें गेस्ट हाउस का जो है वो कंप्लीट डिजाइन से लेके सारी चीजें तैयार हुई है, उसका वर्क जो है वो स्टार्ट होने वाला है या स्टार्ट कर दिए ऐसा समझिए। अभी हमारे जो मेंबर्स है उनका कंट्रीब्यूशन, सभी लोग दिन रात मेहनत करके एक प्रोजेक्ट के बारे में सोच के उसको किस तरीके से बढ़ाया जाए, किस तरीके से उस डेवलप किया जाए उसके बारे में सोचते हैं। उसमें जो हमारे मेन मेंबर्स है प्रवीण मिश्रा, और सबसे पहले तो मैं चाहूंगा जो मेहनत कर रहे हैं उनके लिए तालियां हो जाए। प्रवीण मिश्रा जो हमेशा जो प्रोजेक्ट है उसका अपडेट जो है वो देते रहते हैं, और बनते जी को टाइमलाइन टाइम के हिसाब से बताते रहते हैं प्रोजेक्ट के बारे में। अनिकेश वर्मा से जो है वो उनका जो है वो इदासान से डिस्कस करना और प्रोजेक्ट को किस तरह से डेवलप करने का और साथ में उनका जो फीडबैक है वो लेकर ग्रुप में डिस्कस करने का। शशिकांत पांडवकर जो लीडिंग कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो देखते हैं, कंस्ट्रक्शन के जो भी इंफॉर्मेशन रहती है किस तरह से होना चाहिए क्या होना चाहिए वो सारा काम मानवकर शशिकांत मानवकर करते हैं। वीना वर्मा से है जो सिक्योरिटी गार्ड है उनका कंट्रोलिंग टीम के मेंबर है वो पूरा उनका अपडेट लेते रहती है। साथ में ललित गजवे जो है वो प्रोग्राम जो अपने सेलिब्रेट होते हैं उसके बारे में जो है कोऑर्डिनेट करते रहते हैं। सुमंत वाघमारे इनके बारे में बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप सभी को मालूम है 2003 से देख रहे हैं कि फाइनेंशियल अपडेट जो है वो हमेशा उन्हीं के तरफ में रहता है। देवेंद्र मेश्राम इनका जो है वो सजेस्ट करते हैं लीगल एडवाइस जो भी रूल्स रेगुलेशन रहते हैं किस तरीके से होना चाहिए उसके बारे में गाइड करते रहते हैं। संदेश वंजारी तो संदेश अमर के बारे में अभी यही पे बैठे हैं बताने की जरूरत भी नहीं है, वो हमेशा आईटी से रिलेटेड वेबसाइट से लेके डिजाइन से लेके वो सारी चीजें तो संदेश वंजारी करते रहते हैं। और राहुल साबड़े प्रज्वलित मोटकरे वो ऑपरेशनल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करते रहे। तो ये ओवरऑल जो है कॉन्ट्रीब्यूशन है मेंबर्स लोगों का। इसके बाद में जो मेन मेंबर्स जो कॉन्ट्रीब्यूशन जो है वो है हमारे कोच के सान इचिरो कोच के सान सालों से हमारे साथ में जुड़े हैं और इस प्रोजेक्ट में भी वो हमारे साथ में जुड़े हुए हैं और हमेशा गाइड करते रहते मार्गदर्शन करते रहते और सहयोग करते रहते। उनसे हमेशा अपेक्षा रहेगी कि हमेशा गाइड करते रहिए। तो कोई किसान जो है अभी लास्ट 2022 में इंडिया में आए थे और इंडिया में आने के बाद में उन्होंने जो ऑर्गेनाइजेशंस रहती है जो लीज का प्रॉब्लम था वो सॉल्व किया और वो एक ब्रिज का काम कर रहे हैं कम्युनिकेशन प्रॉपर तरीके से दो ऑर्गेनाइजेशन के बीच में किस तरीके से होना चाहिए और प्रोग्रेस किस तरह से आगे बढ़ना चाहिए। ये लास्ट टाइम जो है कोई के सान के साथ में जो उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है तो लीज जो प्रोसीजर रहती है उसके बारे में उन्होंने डिस्कस किए। यहाँ पे फोटो है जो हाईकोर्ट वकील है उनके साथ में एक और जो सॉल्यूशन निकाले साथ साथ में जो लॉयर के साथ में डिस्कस करके और भंते जी के साथ में डिस्कस करके लीज का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व किए।
मेंबर्स कंट्रीब्यूशन में अभी इदासान है। इदासान एक फेमस आर्किटेक्चर है जो जापान में तो काम करते ही करते हैं और इंटरनेशनल लेवल में भी काम करते हैं। इंडिया में उन्होंने काम किया हुआ है। उसका एक उदाहरण ये है कि कोवलापुर करके एक विहार है, उसका भी उन्होंने काम किया हुआ है। और बंते जी के प्रोजेक्ट के बारे में बहुत अच्छे से जानकारी होने के वजह से, वो इन्वॉल्व होने के वजह से हमेशा हम लोगों को मार्गदर्शन करते रहते हैं। हर छोटी छोटी चीजें जो है वो गाइड करते रहते हैं। अगर कंस्ट्रक्शन कंपनी या कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्टर के तरफ से कोई डिजाइन आती है उसमें भी वो सपोर्ट करते रहते कि वो किस तरीके से होना चाहिए, किस तरीके से उसको डेवलप करना चाहिए, कॉस्ट क्या होनी चाहिए, वो सारा मार्गदर्शन जो है वो इदासान की तरफ से हमको मिलते रहता है। तो और मैं ये चाहूंगा कि डिटेल में अभी इदासान जो है वो प्रोजेक्ट के बारे में बताएंगे। और इदासान thank you for inviting me for this presentation. So I will explain myself. Hello everybody. So I introduce myself a bit. So I'm graduated from Tokyo University of Science 2011 after then. So I went to the India in Gujarat. So I work with B.B. Doshi, who got the Padma Shri. I think he's one of the most famous Indian artists. So I respect him a lot. So then I worked his office 2011 to 2016. So after then I left his office. I want to do my own jobs, own works. So then I joined another Takenaka Corporation and Mitsui Sumitomo Construction Company. So sometimes I help the Vantage project. So please go next. So I think this is a project I have done with B.B. Doshi, my boss. This is an architecture school in Guwahati. Please go next. Also, this is a school of Guwahati College of Architecture. So I designed this master plan and this architecture. Please go next. Also, I designed as IIT Gandhinagar housing for the factory and the staff. So this is a completed 2014. After then, so I designed the IIT Udaipur project as the IIM Udaipur. So I designed this student hostel, I think so this area, almost 30,000 square meter. So this is a five-story masonry building. After then, so I designed that this is a Tore International Factory in Vietnam. So this time, so after during the COVID, I had to leave from India. So then I worked in Vietnam. Please go next. So also this is one project in Gujarat. So this is a factory, but I think this is very I believe this is a very nice project. Please go next. This is one project so in Gujarat also. So I refer the Indian culture. This is a jari. Actually, this is a related Muslim sometimes, so, but I respect the traditional design and culture. So, this is my latest project, Kawarapur Bihar. So, I designed this project and donated some money for this project. And this is done 2021, so that is here. So, but now this is a completed, but I have to make the boundary. So, yes, please go next. And next, I explain the master plan. Yes.
So now, so I explained the Big Buddha Education Center. So I have to go to this, this Dr. Ambedkar Education Center. The guest house phase one. The site is 40 kilometers from Nagpur city. There is a two way, the rail, also railway, also road there. And near there is a bus terminal. This one next. From so you might know Manasar Buddhist Stupa site is here. It's almost and our site is here. It's almost 6 kilometers from the railway station. This one next. The site is behind the Ramsek Dam. So yes, this is yes. Please go next. Yes. Please go next. So this is the view. This is the view of the site. So behind the site, there are some mountains. Please go next. So this is a weather analysis. So you know that India is very hot. So Arctic should study about the climate. So wind direction and weather and temperature. Based on this analysis, I always design the building. Please go next. So this is the analysis of windows. Please go next. And this is just a study for the site. For example, this is a dictionary. Maybe everybody know Dikshabhumi campus. This is not campus, but our site is this one, and Dikshabhumi is this one. The size of our site is almost the same as Dikshabhumi. So now maybe you can imagine. Imagine the size of this site. So actually, it's very big. This is one of the case study about near in Nagpur, Nagarok Training Center. So this is the site is almost the same size. Next. This is the Dikshabhumi. I study about this project also, and where is the construction, how to make the space by this land. Please go next. This is a master plan concept. So first, we have a very big Buddha stupa here. And around the big Buddha stupa, around there is some academic blocks. For example, this is a community hall. So this is an academic block, also this is an academic block. And also we have a community hall and museum. So this is a picnic ground. So everybody gathers this area, so that they will play here. So please go next. So this is a view from the entrance. From the entrance, we can see the big Buddha. Also here is a Dr. Ambedkar Institute here. So this is a image of playground. This is the latest under detailed design. So now we start with the detailed design of entire master plan. So this is under design. So now we plan to make the guest house is here. The security gate is here. And the guest house is here. In future, so we have a three gate, 1, 2, 3 location. So this is the main gate. This is a sub gate. But already we have that this guest house is located near the security gate. This one next. And this is the image of the guest house. And this guest house, so we have this guest house as a hall. It's a 60 seat. I think so almost the same size of this room. So we have such a big hall now. And the two guest room is here and altar here. So maybe Vantage will sit here, might sit here, and we will buy some, maybe they will buy some study here. Next. So this is this is an image of interior. And this is an image of the elevation. Please go next. This concept I just explained, so I always respect so Indian culture, especially Buddhist caves, old temples. So when I was in India, so I visited more than 100 ruins site to see the Indian heritage culture. So then I tried to inspire their culture. Then so I refer the start of the site, so then I designed this. So thank you so much.
थैंक यू विनय साहब। और एक बार इदा साहब के लिए जो वो मेहनत कर रहे उनके लिए तालियां। नेक्स्ट जो अपना प्रेजेंटेशन है उसमें कंटिन्यू करते हैं। अब हमारा जो फाइनेंशियल स्टेटस है उसके बारे में शॉर्ट में ये है कि अभी तक जो है हमारा जो एक्सपेंडिचर जो है वो 5,06,000 समथिंग हुआ है और इसमें मेंबरशिप फीस जो है वो टोटल जो सभी जो मेंबर्स है उनके तरफ से आई है और कुछ डोनेशन आया हुआ है तो टोटल जो अमाउंट है वो 11,03,000 समथिंग है। और अभी तक का जो टोटल एक्सपेंसेस हुआ है वो है 2,91,900 समथिंग। अब हमारा जो ओवरऑल प्रोजेक्ट माइलस्टोन जो है वो फाइनलाइज है। जैसा अभी आप थोड़ी देर पहले 2021 में हम लोगों ने 11वें महीने में नवंबर महीने में जो है गार्ड जो है गार्ड हाउस जो है वो कंप्लीट किए थे। वो हमारा स्टेप वन हो गया। सेकंड स्टेप जो है वो है गेस्ट हाउस जो अभी स्टार्ट हो रहा है और वो इस मंथ के एंड में या फिर नेक्स्ट 2024 के अप्रैल महीने तक वो कंप्लीट हो जाएगा। टारगेट है हमारा दिसंबर महीने तक। नेक्स्ट उसके बाद में थर्ड जो स्टेप है वो है हमारा एजुकेशन सेंटर। जो हमारा मेन फोकस जो है वो है एजुकेशन सेंटर। फोर्थ इसमें है बिग बुद्धा स्टैचू। बिग बुद्धा स्टैचू के साथ में बाबा साहब का स्टैचू जो है वो हम लोग करने वाले हैं। वो फोर्थ स्टेप में टारगेट रखे हुए हैं। ओवरऑल प्रोजेक्ट प्लान जो है वो अभी आपके सामने में इदा साहब ने एक्सप्लेन किया है तो इसको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट ये है हमारा जो फेस वन का माइलस्टोन जो है वो है सिक्योरिटी हाउस जो बनाया गया है उसके ये है और टोटल जो उसमें खर्चा आया है वो 2,20,000 का खर्चा आया हुआ है। उस पीरियड में जो बंदी जी की जो ऑर्गेनाइजेशन है जो इंडिया की उनके तरफ से जो जरूरी डॉक्यूमेंट चाहिए थे उसका एफिडेविट जो है बंदी जी के ऑर्गेनाइजेशन के तरफ से हमको मिला है वो उसके डिटेल्स है। हमेशा 2021 से हम लोग वहां पे अपनी एक्टिविटीज जो है अपने प्रोजेक्ट को अवेयरनेस के लिए वहां पे ज्यादा से ज्यादा लोगों को बताने के लिए कुछ एक्टिविटीज करते रहते हैं। जैसा अंबेडकर जयंती सेलिब्रेशन है, सावित्री फुले जयंती है, बुद्ध पूर्णिमा है, धम्म चक्र प्रवर्तन दिन है, ये सारी एक्टिविटीज जो है वो हम लोग वहां पे करते रहते हैं। तो ये कुछ पिक्चर्स है धम्म चक्र प्रवर्तन दिन की बोलिए या फिर अंबेडकर जयंती का। तो ये सारी एक्टिविटीज जो है वो हर बार साल में 3-4 करते रहते हैं। फेस वन का माइलस्टोन उसका टाइमलाइन जो है वो माइलस्टोन टू का जो टाइमलाइन है वो फाइनलाइज है। वो 2023 मार्च में लोकेशन जो है वो डिसाइड किया गया और उसके बाद में प्लानिंग तैयार की गई। प्लानिंग तैयार करने के बाद में जून महीने के इसमें स्केच जो है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्केच जिसमें इदा साहब ने हमको बहुत ज्यादा सपोर्ट किया है वो स्केच फाइनलाइज किया है। बजट उसी पीरियड में हम लोगों ने फाइनलाइज किए यानी मार्च महीने से सारी चीजें जो है वो ये है फाइनलाइज जो है वो जून महीने में बजट का फाइनलाइज हुआ है, स्केच का फाइनलाइज हुआ है, कॉन्ट्रैक्टर जो है उनका फाइनलाइज है और लैंड ब्रेकिंग जो है भूमि पूजन बंदे जी के हाथ से हम लोगों ने वहां पे अप्रैल महीने के दरमियान किया हुआ है। अब कंस्ट्रक्शन का जो है कंस्ट्रक्शन का एंड जो है वो दिसंबर टारगेट है और लेकिन हमारा इनकेस कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से वो अप्रैल महीने तक कोई भी इसमें कंप्लीट करने वाले हैं। फेस वन माइलस्टोन टू का जो लैंड सर्वे और
गेस्ट हाउस जो है जो अभी बनाया जा रहा है, तो ये पूरा जो डिजाइन जो है वो आप अगर देखेंगे वो गवर्नमेंट के तरफ से रिकॉग्नाइज करके बनाया हुआ है, जिसमें सपोर्ट जो है अभय टेम्बुरने करके है, जो इंजीनियर है नागपुर के, उन्होंने वो सारी चीजें बना के हम लोगों को प्रोवाइड किए। फेज वन माइलस्टोन टू का गेस्ट हाउस लोकेशन जो है, जैसा अभी थोड़ी देर पहले हीरा सर ने एक्सप्लेन किया था, उसमें जो शुरुआत की जो एंट्री है उसी में फर्स्ट जो है गेस्ट हाउस है उसको हम लोग विहार भी बोल सकते हैं। ये गेस्ट हाउस जो है, जो विहार जो है वो किस पर्पस के लिए, किसके लिए, तो यहाँ से जो भी जापान से जो इंडिया में जाते हैं पंती जी के जो गेस्ट है, या अपन लोग अगर इंडिया में जाते हैं तो वहां पे अपने को एक प्रॉपर जगह रहने के लिए ये कर सकते हैं। आप वहां पे रह के प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी ले सकते हैं, वो 10 लोगों को बता सकते हैं, यानी अपने को ज्यादा से ज्यादा अवेयरनेस इस प्रोजेक्ट के मार्फत लोगों तक बढ़ाने का है, फैलाने का है। इस फेस वन माइलस्टोन के इसमें अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे प्रपोज जो गेस्ट हाउस है उसका एरिया है, जो फर्स्ट विहार जो हम लोग एक जो इदा सान ने जो पहली डिजाइन दी थी बनाई थी उसमें हम लोगों ने मेंशन किया था। ये स्केच है, अभी थोड़ी देर पहले आपको एक्सप्लेन किया गया था। और ये कोटेशन जो है कंस्ट्रक्शन के कोटेशन के लिए हम लोगों ने, ऐसा नहीं है कि किसी एक पर्सन पे, एक बहुत से लोगों को जो कॉन्ट्रैक्टर है उनसे कोटेशन मंगवाए और उसके डिटेल्स जो है वो इस तरीके से, जिसका कम कोटेशन था और क्वालिटी के हिसाब से कंस्ट्रक्शन के हिसाब से हमको लगा नहीं उसको फाइनलाइज करना चाहिए, तो हम लोगों ने उसको फाइनलाइज किया जो, और लास्ट टाइम भी उन्होंने ही हमारा जो है सिक्योरिटी ऑफिस जो है वो उन्होंने बनाया था। इसमें मिनिमम जो कॉस्ट जो है वो 1362, ये कॉस्ट जो है चमन रामटेके करके है, सॉरी चमन मेश्राम, उनका उनको दिया गया है और प्रोसीजर जो है वो कंप्लीट फाइनलाइज हो गई है। इसमें टोटल जो अमाउंट जो है, जो वर्क जो है वो 1214 स्क्वायर फीट में ये कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है, उसका 26 लाख जो है वो नियर अबाउट बजट है, ज्यादा भी हो सकता है, कम तो चांस नहीं है लेकिन ज्यादा हो सकता है, तो अपेक्षा करते हैं सभी लोग साथ में जुड़ेंगे। एफिडेविट जो है चमन मेशाम सान जो है उनके साथ में जो भी प्रोजेक्ट के बारे में डिटेल्स बात हुई है और प्रोजेक्ट फाइनलाइज किया है उसका एफिडेविट जो है वो बनाया गया है। एक लैंड ब्रेकिंग सेरेमनी जो बंदे जी के हाथ से की गई है लास्ट अप्रैल महीने में, अभी तो मौसम थोड़ा सा बरसाती होने की वजह से प्रोजेक्ट के बारे में स्टार्ट ये नहीं कर पाए, लेकिन कंप्लीट प्रोजेक्ट है और वेदर काफी अच्छा होने के बाद में इसको स्टार्ट करने वाले हैं। और अभी सभी से एक निवेदन है कि आप लोग अपना अपना समय, अगर आप समय नहीं, आपके पास में समय नहीं तो आपके पास में जो पैसा तो है सभी के पास, और सभी लोग जो है एक जो सभी लोगों का बैकग्राउंड जो है वो छोटे से इसमें से आया हुआ है, और हम ये चाहते हैं कि ये जो प्रोजेक्ट है अगर तैयार होता है तो जो गरीब तबका है, जो विद्यार्थी है ब्रिलियंट है लेकिन उन लोगों को प्रॉपर एजुकेशन नहीं मिलता, ऐसे लोगों के लिए एक ये प्रोजेक्ट काफी ये है। सेकेंड थिंग, ये प्रोजेक्ट जो है जापान और इंडिया में ब्रिज का काम करेगा, डेवलपमेंट जो है अपने इधर के बच्चों का भी होगा, वहां से इधर में बच्चे लोग आएंगे, यहाँ से जापानीज जो है
उधर में आएंगे, यहाँ के कल्चर के बारे में, यहाँ के एक्टिविटीज के बारे में सारी चीजें वो वहाँ पे गाइड करेंगे। तो एक बहुत अच्छा मौका है। तो सभी साथियों से रिक्वेस्ट है कि ये पार्ट जो है हमारे यानी आप सभी का है, लेकिन अगर आप ज्यादा से ज्यादा अपना पार्टिसिपेंट देते हैं इकोनॉमिकली या फिजिकली, वो इस प्रोजेक्ट को कहीं आगे बढ़ा सकते हैं और एक अच्छा वर्ल्ड वाइड नाम जो है वो लेके जा सकते हैं। तो ये फॉर्म है, यहाँ पे डिटेल्स दिए, लाइव मेंबर्स जो है उसका 1 लाख है और जनरल मेंबर्स जो है उसका 10,000 है। न्यू मेंबर्स के लिए फॉर्म दिया हुआ है। डोनेशन सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक। तो डोनेशन कोई भी प्रोजेक्ट के लिए, कोई भी अच्छा काम करने के लिए डोनेशन बहुत ज्यादा महत्व रखता है। तो ये डोनेशन जो है उसके बारे में और डिटेल्स पूरे दिए हुए, उसका बैंक अकाउंट जो है वो इंडिया में है, नागपुर में है, और फिजिकली भी आप डोनेट कर सकते हैं, वेबसाइट में आपको डिटेल्स दी हुई है, और आप ऑनलाइन भी ट्रांसफर कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अमाउंट की जो अमाउंट जो है वो 500 से लेके उधर 10,000 तक का ही एक सीमित, यानी जो गवर्नमेंट की रूल्स रेगुलेशन है उसमें सीमित किया हुआ है, उसमें उतना आप कर सकते हैं महीने के हिसाब से, 6 महीने के हिसाब से। तो ये है सब। तो सभी साथियों को एक बार फिर से कि भंते जी का जो सपना है, भंते जी के साथ साथ में हमारा जो सपना है कि वहां पे एक्टिविटीज बढ़े और ज्यादा से ज्यादा लोग वहां पे इन्वॉल्व हो, और डोनेशन जो है आप लोगों से अपेक्षा करते हैं, और मेंबरशिप जो है ज्यादा से ज्यादा लोग लेंगे ऐसी अपेक्षा करता हूँ। इसी के साथ में आज का जो प्रेजेंटेशन है वो खत्म करता हूँ। जय भीम। चालू कर। प्रज्वलित मोदगरे सर अरिगतो गुजाइमाशिता। प्रज्वलित मोदगरे जी आपका धन्यवाद। सिगी ने बांत शुरे सजाय संगो स्पीच अशमास। बांत शुरे सजाय अनगाशमास। अभी मैं भंते सुराय सोसाइटी से विनती करती हूँ कि वह कृपया मंच पर आकर अपने विचार प्रकट करें। करने के लिए भारत से जापान में आया, नौकरी हो एजुकेशन हो भारत के लोगों की पूरा है। अमेरिका इंटरनेशनल इसके तरफ से मेरे को सत्कार कार्यक्रम बने प्रधान धन्यवाद था। जापान से ताई
अभ्यास की बात भारत में गए। भारत में राजधान बुद्ध गया, राजा गुड़िया अर्थास्था में काम किया। राजा गुड़िया में विश्व शांति स्तूप है, बहुत बड़ा स्तूप है। राजा गुड़िया की उसमें काम किया पूरा प्रदेश गुड़ी नौकरी के काम काम के बाद वे जापान में वापस करने के विचार किया। मेरा भारत में थाईलैंड में 5-6 साल हो गया जाना चाहिए, ये तो भी तैयार किया। ये कलकत्ता से थाईलैंड, थाईलैंड में ट्रेन रुक के जापान में जाएंगे। टिकट नहीं बनाया लेकिन पूरी मांगी में मेरे के पास में मुझे इज्जत हुआ नागार्जुन आया अंबेडकर को नहीं जानते थे। सरकार के तरफ से अपनों के तरफ से कोई अंबेडकर को बिहार प्रदेश में थाईलैंड में जापान में कोई जानकारी नहीं थी। और जापान में जाने के विचार किया पूरी मन्नत को तो एक महापुरुष संबंध में मेरा को बोला मैं बहुत थक डर गया ऐसा चीज देखा नहीं। बाबा साहब भी बुद्धबाजी नहीं करते, महंत भी बुद्धबाजी नहीं करते, इसलिए बहुत डर गया, बहुत बुरा अचानक नारी का सिक्का कंप उठा। मैं बोला आप कौन है, आवाज नहीं निकाल मान से बुद्धा है लेकिन बाहर में आवाज नहीं निकल रहा है। भागने की कोशिश करती भी चिंता नहीं है बंद हो गया चिंता। और आप कौन है, आप कौन है बोलते रहा मन में जी मन में तुम्हें बोला बोले मैं नागार्जुन है। आप जल्दी से नागपुर में जाओ, नागपुर में मेरा की स्थान है, धर्मस्थान है, मेरा के धर्मस्थान धर्मस्थान हो जाएगा।
और दुर्गत धर्मस्थान मेरा की धर्मस्थान था, इसलिए जल्दी से जल्दी उसमें मना स्तूपा मट्टी नहीं पाते रहा लोह की स्तूप लोह से बनाया स्तूप, इसलिए मैं जल्दी जाऊ मैं चढ़ चढ़ के नम्य होड़ेंगे क्यों नम्य होड़ेंगे पाते रहा तो मेरा शरीर हल्का हो गया घूमने घूमने लगी और पक गया। मेरे को गुरु जी थी उसने पूछने के लिए कहा लेकिन गुरु जी सच नहीं माना, ऐसा हो के मैं जापान जाना बंद किया। आकाश की आवाज है, बोधी सर्व की आवाज है, नागार्जुन की आवाज है और एक उसका मुंह था बाबा साहब का सिक्का बहुत चमक रहा है शरीर भी मोटा थी लेकिन बाहर सफेद बाबा साहब भी बाढ़ को लंबा करिए तो अच्छी बार हो जाएगा तो मेरे को राजी थी लेकिन बाबा साहब करना उस समय जम कर तुम्हें कहां जाए नागपुर कहां है नागपुर एक भी जानकारी नहीं कोई भी नागपुर कहां है पूछ के पूछ के पूछ के गया तो होने लगे अपने पंचा समझी उतरो समझी गाड़ी वाला गाड़ी में बैठा समझी उतरो नागपुर हो गया अच्छा नागपुर उतरा तो बचा के दिन में कोई जानकारी नहीं तो कुड़ी लोग आए कुड़ी स्टेशन में उतरेंगे और तो कुड़ी आ गया लोग जम गया आवाज बम बम बजे मैं पूछा इधर में सुबह से बड़ा विहार कहाँ है उत्तर विहार कहाँ है कोई लोग जानता नहीं कोई एक बज में आए देखे देखे जाओ तो मेरे को रिक्शा में बिठाया 2000 दिए इमामबाड़ा तक 2000 बहुत महंगा बारह सुना 15000 उस समय का इस समय का 15 रुपये 2000 दिए और मैं गया एक उतरा दिए रिक्शा मैं उतरा अंदर में गया वहां मैं गोरी गोरी करना वहां गोरी पे गोरी गोरी का नाम सुना होगा बाबा साहब के सामने धम्मा रिक्शा सामने धम्मा भिक्षा को संयोजन किया था
तू अंदर एक बुद्धा है पर मैं बुद्धा एक थाई बनते शिविरों बनते कोद बनते एक है मोदा मोदा तो आप को ये नहीं जानता का अब तो वो हार लगे काम के बनते काम के बनते ये कौन है बुद्ध तो जानता है लेकिन वो और इधर में बैठक को माए तो ये नहीं जानती क्यों नहीं जानती नहीं जानता है तू कहां से मेरा कोई जापान बोल दी मालूम नहीं तुझे जापान अभी अभी तो पूरा जापान जानता उस समय जापान नहीं जानते इसे में चीन से आया तो गुस्सा होने लग लो ये चीन का में काम कोई कोई गाड़ी नहीं लगी कोई गोरी गोरी जाए अब कोई नहीं जानते ये पापा साहब ऐसे होके नागपुर में पहुंचा उसके बाद अभी था ड्यूटी वायरस आप लोग के संगत आप लोग कहा गया ज्यादा होते तीसर भाई है नंबर मेरा ड्यूटी वाई यस इस कांटो इधर में ना आइए चीन चीन घूमने से मेरे को पत्थर दिखता उस समय चीन वो बर्दोग युद्ध तो पत्थर दिखता मेरा का जीवन को चीन दिया वो रिक्शक रक्षा रिक्शक को गिरा दिया मैं तो बहुत परेशान हो गया क्या बेकार लोग है इधर में मेरे को मरता है मेरे को पत्थर दिखता है कौन है और क्योंकि मैं आई तिबेत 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 को भी इतना महात्मा नहीं दिया नेपाल बोला नेपाल भी इतना महात्मा नहीं दिया हाँ तो ऐसा हो गए अभी तक अभी जापान बोलेगा पूरा काम करिए उस समय विद्यार्थी जापान को काम करिए तो ये अभी भारत में बहुत जीवन हो गया और हर साल 40 वोटिंग होता एक भी जापानी वोटिंग हो सा वो सा गया कोई नहीं गए वोटिंग हो वो के बाद जापान में मेरे को सेवा करते हो आओ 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 बोलते निमंत्रण आया मोदा बिहार के उदागा तंग से का मैं इसलिए गए उसके बाद डाल अरे सर क्या किया 3-4 साल तो कोरोना हो गया और कोरोना से बंद कोरोना हो गया आया और परसों जाने वाला है परसों जाने वाला है नाम अंबेडकर
मुझे इज्जत हो गया तुझे तो मेरे को हिम्मत आता मुझे इज्जत पाओ बाबा साहेब का जापान में भी हिम्मत इसलिए मन में ऐसा बोल रहा है जल्दी भारत में जाना मेरा बहुत काम है बहुत काम दीक्षा उनकी अध्यक्ष का अध्यक्ष होने से अरे प्रकार का काम है अभी महाराष्ट्र सरकार से 27 प्रजापक को दीक्षा मिलने की अंबेडकर खरीद में रखो अध्यक्ष हो जापान जा रहा है ये जापान जाऊंगा बताया ये जाना पड़ता है कब आएंगे ये जुलाई में आएंगे 5 तारीख तक पहुंचेंगे नीति बनाए प्राण सही जापान जा रहा है तो कैसा करूं इंटरव्यू करना है अध्यक्ष अंबेडकर खरीद के प्रमोद और अंबेडकर स्मरक समिति के महासचिव तीनों के ऊपर में पूरा सबसे ज्यादा अध्यक्ष मेरा के इसे जल्दी जाना है तो वो बार बार होना है इसे 5 तारीख को पहुंचेंगे अभी 3 तारीख को मिल गया 3 तारीख को देखो शरीर वाले नागपुर यहां पहुंच गया मेरे को रेडी किया और 7 तारीख को स्मरक समिति का मीटिंग पैसा खाने वाले लोग होगा प्रजापक के लोग से इसे ससाई होना चाहिए बहुत काम है जल्दी जाना है हम मोदी साहब बाबा साहब बाबा साहब के नाम से दीक्षा भूमि संपूर्ण मेरा की जिम्मेदारी श्री जाना है आज ही आप लोग ने जादू कर दिया और जापान लोग भी बुलाया 15-16 जापान लोग भी किया मेरा मार्ग में कह के ईदाज भी इंजीनियर भी देखा ये भी जापान में भारत में आने वाले होता भारत में अरे का पक्का हो गया ईदाज
हरिगा प्रोजेक्ट हो त्रास अमेरिका इंटरनेशनल संस्था है ये गीदारों आया और कोई ना कोई काम करना चाहते और जापान के और भारत के काम करना तो बनते ही जगह है कहीं नहीं बोला जगह तो है बहुत है जगह तो बहुत में खड़ी देती रखा है जगह है जगह होने तो देंगे चलो ये लोग यार संस्था है अमेरिका इंटरनेशनल एजुकेशन अमेरिका डॉक्टर अमेरिका इंटरनेशनल एजुकेशन सोसाइटी आए उसके नाम से बनेंगे ओके चलो मेरा जगह है आप लोगों का सेवा में आएगा बहुत अच्छा होगा ये वर्मा से हो उषाम साहब हो कोशिश किया लेकिन अमेरिका के नाम नहीं चाहिए अमेरिका संविधान भी बनाया किसने महान काम किया और अम्बेडकर के नाम पर बहुत संस्था है अम्बेडकर नहीं चाहिए संस्था में ये वर्मा से ने मेरा को बुलाया बोला मिनी आपका नाम क्या है वंजारी वंजारी अंदेशा वंजारी साहब ये श्याम साहब ये मारे मजदूरी मुर्गारी भी बहुत है ये लोग बोला बाबा साहब का होने से बाबा साहब का नाम होने से स्टेशन ने पूरा लिख दिया पूरा ये लोग लिख दिया पूरा लिखते लिखते एक महीना दो महीने तीन महीना हो गया हाँ आखिर में क्या बोला सरकार बाबा साहब के नाम है रजिस्ट्रेशन नहीं दिया महापुरुष संविधान को बनाया महापुरुष का नाम देने से खुशी होना चाहिए आनंद होने उसको ये लेने से रजिस्ट्रेशन नहीं दिया ये बहुत दुख की बात है सचमुच ऐसा मैं श्रीपुर में खुदाई किया बहुत बड़ा खुदाई था खुदाई किया छत्तीसगढ़ में तो ये लोग बोला छत्तीसगढ़ में देश देश हो मेरा की बुरी इच्छा तो हुआ नागार्जुन
निमोनिया संस्था से पुराण की बना के छत्तीसगढ़ की शिवपुर को ज्यादा खड़ी की दूसरा को देने वाला नहीं थी क्योंकि खुदाई किया साधो एक आदमी का लेकिन हजार के लोग बोलता शिवपुर खुदाई करने का इधर के नीचे जो नहीं होता छत्तीसगढ़ सरकार मदद तो नहीं करेंगी इसे में ठीक है कोई भी नाम से करो तो बोला वायम वायम मेमोरियल संस्था दिया तो ये जिनका वायम है निरंगा योनी ऐसे बाहर देश के लोग का नाम रजिस्ट्रेशन में बर्द में नहीं होना नागरिक ना बर्द के रजिस्ट्रेशन हुआ लेकिन वेद समझिंग का था अंबेडकर बर्द की थी ये भी बाप ये नाम होते ये रजिस्ट्रेशन इसे अकुल में मेरा का नाम दिया आर्या नागार्जुन एजुकेशन ये आर्या नागार्जुन राजीव गांधी ने दिया मेरा को राजीव गांधी ने दिया ये मेरा का ये उसकी इसे उसके आर्य नगर आर्य नगर शिवरी सजाई करेगा मेरा का पूरा नंबर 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 बहुत नंबर नंबर चलो आनंद तिरके आनंद अश्विनी नंद थोड़ा सा ना मेरा बदंता आर्य नगर शिवरी सर भारत जापान निकल करके नागरिकता हो गया उसको दिया आर्या नगर सूर्य सैनिक आर्या नगर तो वो हवाने का मेरे को बुलाया उसके बाद बांग्ला को मेरे को बुलाया मेरा अध्यक्ष है मेरे को बार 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 भी किया तो याद रखो अभी भारत सरकार बाहर देश से पैसा भेजेंगे भारत में बुद्ध संगठन ईसाई संगठन मुस्लिम संगठन पूरा 180 संगठन पूरा काम बंद हुआ श्रीलंका था कुमारी का जापान से पैसा आ रहा था ये भी बंद हो गया काम बंद हुआ पंद्रह साल 2015 तक हो जाता था 15 के बाद बाहर से आपके बैंक में जो बैंक में आपको बंद कर देगा कौन बंद करेगा ईसाई हो बुद्ध हो मेरा अच्छा हो गया 15 हाँ साल दूरा को भेजा था हाँ सैनिक के लिए बच गया 2015 के बाद भारत के बांध में
ऐसा गिरी में काम बंद हो जाता, ऐसे कानून बने, इसलिए राय में आपके पंजाबी के प्रभेद और आपके प्रभेद के हम मुस्लिम साहब के हैं प्रभेद, ये ठीक है, लेकिन संस्था के नाम से भेजेंगे काम बंद होगा, मुर्गा पैसा ज्यादा चला है तो तुझे काम बंद हो जाएगा, काम तो ये बहुत अभी कठिन वास्तव में है, इसे आप लोग का आगे प्राइवेट में अंजलि साहब इसे उसको ईमानदार से उसमें खर्चा करना चाहिए, मैं बोलते रखता है मेरा ज्यादा बोलने से तकलीफ हो गया, तो अभी मेरा धन्यवाद। なんで修理素材さんで人が困るの？ご支援を賜り陳謝いたします。なんでスライス祭事アッカーマのフォールを受けるの？次に南天会のメンバーでいる一度坊家さんがスピーチをします。और अब हम बात कर रहे हैं एक ऐसे व्यक्ति विशेष की जिनका नाम है इचिरो गोइके जी। इचिरो गोइके सा या फिर निजी रूप में मैंने इन तो पर ही तो मैं इंजीनियर हूं ने नियम का इसे शिकार हो देख रहे प्रोजेक्ट तो हाजिर हो सकता सुन प्रोजेक्ट तो मैं दे तक्सा मैं इंजीनियर का नियम को तो बहुत देखती हूं सर। उन्होंने 25 साल पहले एक प्रोजेक्ट शुरू किया जिसके कारण इंडिया से कई इंजीनियर्स को जापान आने का मौका मिला। क्यों ここにいる BAI のメンバーの多くのメンバーがそのプロジェクトのおかげで日本に来ることができたメンバーたちです。आज यहाँ BAIAE के सदस्यों में से बहुत से मेंबर्स हैं जो इसी प्रोजेक्ट के द्वारा जापान में आए हुए हैं। BAIAE のメンバーたちから心から感謝を申し上げます。BAIAE के सदस्यों की तरफ से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। それで一度小池さんスピーチをします。一度小池さんお願いします。अभी मैं इचिरो कोगे जी से विनती कर रही हूं कृपया मंच पर आकर अपने विचार प्रकट करें। जयवीर ちょっとね時間もないので話もしませんが、一番最初にエンジニアとして来たアニケシパルマス、彼はその時大学をちょっと早く出たのかな、22歳ぐらいだったね。22歳からこんないいおじさんになってしまった。時間がだいぶ経った。その代わりこう若いね、可愛い子供たちが育ってきてるので、これ非常に今後が楽しみだな。それと今回紹介されたプロジェクト、バンテージの名前を取ったアーリアナーガビジナエデュケーションソサイセンター。これはもう本当にすごい楽しみにしてます。バンテージ、昔私話したことは、インドで将来学校を作るというのが夢だっていう話をしてた。で、今回、私、それが結びつくとは思ってなかったんだけど、ビッグブッダプロジェクト。それはまあ、最初は鎌倉の大仏のようなものを建てたいっていう話で聞いてたんですけど、バンテージが、いや、座ってちゃダメだと。ブッダは立ってなきゃいけない。で、先ほど、飯田さんの絵にあったような、立って前を指すような、ブッダの絵になったわけですけども。
なんかすごいプランがどんどん膨らんで、すごい立派ななんか、ね、大学のキャンパスみたいな素晴らしい絵になったのを見て、ああ、僕もやりたいな、これは。僕がやりたかったのこれかもしれないなと思って。今、お手伝いさせてもらって始めてますけれども、これ、莫大なお金もかかるし、一体どうやってこんなことを実現できるのか、まだ実際、皆に聞いても、確たるプランがあるわけじゃないんだよね。これから作っていかなきゃいけない。これは非常に新しい、私にとっても楽しみを作ってくれたなと思います。これを作ることによって、バンデージが作ってくれたランテックとか、マンセルの一軍のこの施設がたくさんありますけれども、それを守ることにもなると思っているので、ぜひ応援していきますので、一緒に頑張りましょう。伊沢さん、もう行かれるんですか？インドの方。はい、今後ともよろしくお願いします。ありがとうございました。小木さん、心からありがとうお礼申し上げます。प्रभाव पूर्ण विचार प्रकट करने के लिए इचिरो कोइके जी आपका धन्यवाद सिगी ने बंत नगोबोदी सान स्पीच अशमास बंत नगोबोदी सान ओनेगा शिमास आइदा सिगी ने कांशा नो कोई वाने के चुबारमास सान का शिमास अने के चुबारमास सान ओनेगा शिमास अभी मैं आभार प्रदर्शन के लिए अनिकेश परमासे जी से निवेदन करूंगी कि वे मंच पर आकर आभार प्रदर्शन करें皆さんありがとうございました。まず、今日、高校に、まあ、本当はバンテージと、あとはバンテージと一緒に来てた日本のみんなメンバーさん、本当に今日のこのプログラムに来てくれてありがとうございました。まず、その中で、まあ、バンテージと大野さん、佐伯さん、小池さん、井田さん、山本さん、あとは、南天台から来た、みんなメンバーたち、本当に心からありがとうございます。感謝しています。で、まあ、私たちはこのグループでですね、いろんなこういう、社会に対しての活動、まあ、特にインドにいるちょっと、貧しい方たち、まあ、主にそこは、まず、勉強できる体制を作るという、まあ、勉強を、お金がないということで困っている人たちには助けるという意味で日本に私たちが来た、まあ、日本に来ることができて今ここにいるということの人たちからは、まあ、いろいろ寄付を集めてその寄付の方でそちらにそういう人たちをなんとか勉強できるような体制を作って、まあ、それはもっと先ほど言ってたビッグブッダプロジェクトの中でもっともっとできるようなことを、まあ、これからちょっとやっていきたいと思います。まあ、その中でですね、皆さんの方からの力もぜひ大事になってくると思いますので、そこはどんな形でもいいので、ぜひうちのグループの、まあ、そこに書いてある E メールアドレスとかいろいろあると思うんですけど、そこの方でぜひコンタクトしていただいて、興味のある方は、まあ、ぜひうちのこういう活動にですね、ちょっとだけでもサポートできたらいいなと思いますので、ぜひよろしくお願いします。あと今日私たちの BI のメンバーの方から、まあ、一番最初、BI プレゼンテーションであったスマントさん、プリタンさん、シャシカンさん、ありがとうございます。その後はですね、ルシャントさん、すごいいい歌だったなということで、日本語すごいできるなという感じしましたので、ぜひありがとうございます。まあ、これを続けてほしいなと思いますので、よろしくお願いします。で、あとは、キッズのプレイですね。これは、事前に録音したプレイだったんで、このプレイを作るためにどのぐらい時間かかるのかなということを、本当にそれをやってみながら分かったのは、大体、多分3週間、4週間ぐらいかかって、それエディットするだけでも、1週間以上かかったんですね。だから、こんな5分のやつ作るだけでも、このぐらい時間かかるなということを初めて分かってて、そこで、まあ子供たちも結構疲れてですね、いろいろ何回でも、まあそのプレイヤーのリハーサルをやっていただいて、まあ結構、疲れてきてたと思いますので、まあそれでもですね、
夜中の2時、1時とか2時までやって、まあ、みんなのために今日そういう用意してたので、子供たち本当にありがとうございました。で、その後はですね、まあ、ビッグブッダプロジェクトの方でも、プレゼンテーション、立派なプレゼンテーション作っていただいて、プロジェクトモルドレさん、本当にありがとうございました。それをスピーチ、まあ、それを、形にいろいろ説明できたなということで、あとビッグブッダプロジェクトもこれ大きなプロジェクトなんで、まあ、そこもですね、みんなからのサポートはぜひ、お願いしたいと思いますので、井田さんもこれからインドに行くということで、もっと、これから10年いるということなので、まあ、その中で、その間では絶対成功したいなということを思っていますので、ぜひ一緒によろしくお願いします。で、あとは、今日、バンテージ、本当にここに来てくれてて、まあ、4年かな後で来たので、まあ、元気の姿で、みんな、私たちは、見ることができてて、本当にありがとう、本当に嬉しく思ってます。まあ、こういうことをですね、何回でも、この後も、まあ、年は年なんで、まあ、この後もぜひ、いつも来るように、毎年1回でも来るように、できたらいいなと思いますので、バンテージさん、ありがとうございます。まあ、あとは、この後、南天会のメンバー、今日来てくれて本当にありがとうございます。あと、BIMのメンバーさんにありがとうございます。これで今日の私の、感謝の気持ちはこれで終わりたいと思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。アニケシバルマン聖地、ダニエル。これで今日のプログラムは終わりですが、この後みんなでお食事するために別の質問に移動しましょう。お願いします。サビアティティゴル、ごまんせダニエルカテウェ、カレクランコサマフカテヘ。サビカレテフルバカパ。アビ、ハムサビサダシア、トシェハルメ、エクサープジェンカネケリジャイケ。कृपया सभी सहयोग करें धन्यवाद मिनाला मुक्ता जी नमस्कारा आपने सुन के देख रहे थे हंटोनी अलविदा बुझाने मिस्टा आप सभी ने हम दोनों का संचालन शांति पूर्वक सुनने के लिए आप सभी का मनोपूर्वक धन्यवाद मैं इस प्रोग्राम को कुछ सुंदर पंक्तियों के साथ समाप्त करना चाहूंगी। भंतेजी के आगमन से प्रफुल्लित होते हैं हम सब। भंतेजी के आगमन से प्रफुल्लित होते हैं हम सब। भविष्य में भी ये कारवा आपके साथ ऐसे ही बढ़ते रहेगा। ये विश्वास दिलाते हैं हम सब जय भीम जय भीम जय भीम